तो आज हम आए हैं वीडियो शूट करने और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं वीडियो शूट करता हूँ और ये मेरे कुछ टीम मेंबर्स हैं, जैसे कि ये समीर सैफी, हेलो गाइस, और ये मनीष सैनी, हेलो गाइस। तो आज हम वीडियो शूट करने आए हैं। चलो अब हम दिखाते हैं कि हम वीडियो शूट कैसे करते हैं। देखिए अभी हम कैमरे स्टैंड को एडजस्ट कर रहे हैं। तो गाइस देखिए हम कर रहे हैं थोड़ा शूटिंग टाइम और इस टाइप से करते हैं। ओके सेटअप हो चुका है। तो आज हम बनाने वाले हैं, इस ट्रैक्टर से शूटिंग करने वाले हैं। तो गाइस चलो अब हम आपको शूटिंग के बाद मिलते हैं। ओके तो यहाँ पे मनीष फिक्स कर रहा है, यहाँ पे ये देखिए खोल रहा है इसको। तो ये अभी हमारा बंधा हुआ था, इसको हम खोल रहे हैं। तो मिलते हैं थोड़ी देर में और ओके। शूट फाइनली होने वाला है गाइस। दूसरी वीडियो की तैयारी करते हैं। ओके गाइस अब देखिए हम कैसी वीडियो शूट करते हैं। दूसरी वीडियो शूट हो चुकी है। अब हम जा रहे हैं दूसरी लोकेशन पे। आप देखते हैं यहाँ पे हमारी दूसरी लोकेशन है। यहाँ पे हम खंडरों में शूट करने वाले हैं और हमारी टीम भी पूरी तैयार है और अब हम शूट करते हैं। ओके गाइस थोड़ी देर में आपसे मिलते हैं शूटिंग के बाद। मैंने जो अपने कपड़े उतार दिए थे, ये देखो ये मैंने उतार दी थी कि यहाँ पे थोड़ी बारिश सी पड़ने लगी थी। तो अब हम घर को चलते हैं। ओके गाइस तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो गाइस फाइनली हम जा रहे हैं अपने घर। ये देखिए गाइस यहाँ पे एक फैक्ट्री है गाइस। यहाँ पे आज गाइस बादल बहुत ही खतरनाक हो रहे हैं, बारिश पड़ेगी मुझको लगता है।